Hello everyone, welcome back to my channel. Today I'm here with my next video for the same class 9th, and as you can guess from the screen, my this very video is related to the poem number 9 titled The Snake Trying, written by W. Ross. And if you are new to the channel, then do subscribe it and make sure that you hit the bell icon to get notification of my new videos. So without wasting any time, let's get started. Dear learners, in this very video I am going to share with you the introduction and the explanation of all the stanzas along with the literary devices being used in this very poem. So first of all, let us see the introduction. What is the introduction of the poem? See, in this the poem, the poet says that the snake tries to escape. As the title is the snake trying, जैसा कि टाइटल हमें बता रहा है कि स्नेक कोशिश कर रहा है. कोशिश किस लिए कर रहा है? वो एस्केप करने की, बचने की. किससे? फ्रॉम बीइंग हिट. एक व्यक्ति है, वो उसके पीछे एक स्टिक लेके दौड़ रहा है उसको किल करने के लिए, तो उस स्टिक से बच रहा है. और द पोएट वांट्स टू से दैट ऑल स्नेक्स आर नॉट हार्मफुल. इस पोएम के थ्रू पोएट हमें ये भी बताता है कि सारे स्नेक्स जो होते हैं वो हार्मफुल नहीं होते. ह्यूमन्स हैव अ नोशन दैट स्नेक्स आर डेंजरस. मनुष्यों को ऐसा लगता है, नोशन मीन आइडिया, मनुष्यों को ऐसा लगता है कि स्नेक्स जो होते हैं वो डेंजरस होते हैं. एंड द ह्यूमन्स दे ट्राई टू किल देम. मनुष्य उन सांप को देखते ही उनको मारने की कोशिश करते, जैसे ही एज सुन एज दे स्पॉट वन, जैसे उन्हें कोई सांप नजर आता है. लेकिन बट दिस इज नॉट ट्रू. ऐसा सच नहीं है, सारे स्नेक्स डेंजरस नहीं होते हैं. The poet further tells us how a harmless snake, green colored snake, it tries to hide itself in the green bushes in order to save itself. फिर आगे हमें पोएट बताता है कैसे वो हार्मलेस ग्रीन कलर का जो स्नेक है वो छुपने की कोशिश करता है. किसके पीछे? ग्रीन कलर की जो बुशेस हैं, हरे रंग की जो झाड़ियां हैं, उनके अंदर छुपने की कोशिश करता ताकि वो अपने आप को बचा सके. ओके. So this was the just introduction of the poem which we are going to take today. Now the stanza number 1 is there. Stanza number 1 is: the snake is trying to escape the pursuing stick with sudden curvings of thin long body. How beautiful and graceful are his shapes. See, the poet in this stanza number 1, the poet is trying to tell us about a water snake. Okay, एक पानी के सांप के बारे में बताने की कोशिश कर रहा है. दैट इज बीइंग डिस्टर्ब, जिसको कि डिस्टर्ब किया गया एक ह्यूमन बीइंग के द्वारा. एंड दैट पर्सन इज परसुइंग द स्नेक. वो व्यक्ति जो है पीछा कर रहा है. परस्यू का मतलब फॉलो करना. पीछा कर रहा है उस सांप का. आप देख सकते हो पिक्चर में, ही इज हैविंग अ स्टिक and he wants to kill the snake. This is the snake, green colored water snake. He wants to kill it. लेकिन क्या होता है? सांप जो आगे मूव करता है, the snake is trying to escape, बचने की कोशिश कर रहा है, with sudden curvings of thin long body. जो स्नेक की thin long body है उसको कर्व करते हुए. कर्व का मतलब क्या था? व्हाट इज कर्विंग? कर्विंग मीन्स हैविंग द शेप ऑफ अ कर्व. ठीक है. एंड आई हैव गिवन हेयर ऑल्सो ट्विस्टिंग. नीचे भी आपको दे रखा है ट्विस्टिंग होता है कर्विंग. तो अपनी बॉडी को ट्विस्ट करते हुए, मोड़ते हुए, कर्व में चेंज करते हुए अपने शेप को मूव करते हुए देखा होगा कैसे वो मूव करता है. एंड विद द ग्रेसफुल, और जब वो टर्न करता है अपनी बॉडी को मोड़ के, घूमता है, मूव करता है, तो पोएट कहता है हाउ ब्यूटिफुल एंड ग्रेसफुल आर हिज शेप्स. तो उसकी जो वो कर्विंग बॉडी है, लॉन्ग बॉडी है, वो कितनी ग्रेसफुल है, कितनी ब्यूटीफुल है उस समय वो नज़र आती है. उसकी पोएट तारीफ करता है जब वो स्नेक बचने की कोशिश कर रहा है. ओके. बहुत इजी वर्डिंग्स है पोएम की. मैंने आपको इसमें वर्ड मीनिंग्स भी दे रखे हैं, एक्सप्लेनेशन भी दिया हुआ है. तो ये स्टेंजा हो गया आपका क्लियर, स्टेंजा नंबर 1. चलिए अब स्टेंजा नंबर 2 देखते हैं हम लोग. स्टेंजा नंबर 2 इज:
he glides through the water. Now the snake, it is used for the snake. Snake glides through the water away from the stroke. Oh, let him go over the water into the reeds to hide without hurt. Small and green, he is harmless even to the children. अब ग्लाइड का मतलब क्या होता है? मूव करना. सेकेंड स्टेंजा में पोइट हमें बता रहा है कि स्नेक जो है मूव करता है. किससे? कहाँ से? थ्रू द वाटर. पानी में से वो मूव करता है. अवे फ्रॉम द स्ट्रोक, उस स्ट्राइक से, इस छड़ी की हिट से बचने के लिए, अपने आप को बचाने के लिए पानी में वो मूव कर जाता है. और जब वो पानी में मूव करता है तो पोएट कहता है ओ लेट हिम गो ओवर द वाटर, कि उसे, पोएट ऐसी उम्मीद करता है कि स्नेक जो है बच जाए, उस पानी बच के निकल जाए, मूव कर जाए. एंड कहाँ चला जाए पानी में? इनटू द रीड्स टू हाइड विदाउट हर्ट. उस रीड्स में, रीड्स क्या होती हैं? दे आर द मार्शी प्लांट्स विद द थिक स्टेम. वाटर प्लांट्स होते हैं जिनकी मोटी मोटी स्टेम होती हैं, पानी के अंदर होते हैं, वो होती है हमारी रीड्स. तो पोएट ऐसी उम्मीद कर रहा है कि स्नेक जो है बच निकले, उस स्टिक की हिट से बच जाए और पानी में मूव कर जाए और रीड्स में वो अपने आप को हाइड कर ले, छिपा ले, विदाउट गेटिंग हर्ट. ओके. आगे कहता है कि स्मॉल एंड ग्रीन ही इज़ हार्मलेस. अब वो जो स्नेक जो है वो बहुत छोटा है. ही इज़ स्मॉल इन साइज एंड इट इज़ ग्रीन इन कलर एंड इट इज़ हार्मलेस इवन टू द चिल्ड्रन. बच्चों को भी जो है वो स्नेक जो है नुकसान नहीं पहुंचाता. इट डज नॉट हार्म द इवन द लिटिल चिल्ड्रन. मीन्स इस स्टेंजा में पोएट उसके बचने की दुआ कर रहा है, वो कहाँ बच के चला जाए. और वो ये भी बता रहा है कि ये स्नेक जो है वो हार्मलेस है, किसी को नुकसान नहीं पहुंचा रहा है. ओके. तो ये हो गया हमारा स्टेंजा नंबर 2. अब है हमारा स्टेंजा नंबर 3. सी, अलोंग द सैंड, ये आपका सैंड है यहाँ पे. अलोंग द सैंड ही ले अनटिल अनऑब्जर्व. अब सैंड में जो है, रेत में जो है, स्नेक जो है अपने आप को स्ट्रेच करता है, रिलैक्स करता है, जब तक कि कोई उसे ऑब्जर्व नहीं करता. और जब उसे ऑब्जर्व किया जाता है, ही इज़ बीइंग चेज्ड अवे, उसका पीछा किया जाता है. एंड फिर क्या होता है? नाउ ही वैनिशेस. स्नेक जब गायब हो जाता है, वैनिश का मतलब डिसअपियर, गायब होना. इन द रिपल्स अमंग द ग्रीन स्लिम रीड्स. तो जो रिपल्स हैं, रिपल्स क्या होती हैं? रिपल्स का मतलब इन टू मूव इन अ वे रिजेंबलिंग स्मॉल वेव्स. स्मॉल वेव्स की तरह मूव करना, दैट इज कॉल्ड रिपलिंग. ओके. सो वो मूव करता, डिसअपियर हो जाता है इन द रिपल्स अमंग द ग्रीन स्लिम रीड्स. जो ग्रीन कलर की स्लिम रीड्स हैं, रीड्स आपको मैंने बताया टॉल सिलेंडर लीफ प्लांट होता है जो पानी के अंदर होता है, उनमें वो डिसअपियर हो जाता है. ओके. तो ये हो गया आपका स्टेंजा नंबर 3. बहुत ही छोटा सा स्टेंजा था, छोटी सी आपकी पोएम थी, बहुत इजी लैंग्वेज में थी. आई होप आपको अब ये समझ में आ गई होगी पोएम. अब इसके बाद हम देखते हैं इसकी लिटरेरी डिवाइसेस. सी, सबसे पहले हम देखेंगे इसकी राइम स्कीम. राइम स्कीम इसमें कोई भी नहीं है. नो राइम स्कीम इज देयर. द पोएम इज रिटन इन फ्री वर्स. ओके. तो अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए कि स्नेक ट्राइंग की राइम स्कीम बताइए, तो आपने लिखना है कि द पोएम इज रिटन इन फ्री वर्स, देयर इज नो राइम स्कीम इन दिस वेरी पोएम. ओके. चलो अब देखते हैं इसके लिटरेरी डिवाइसेस. सबसे पहले है ट्रांसफर्ड एपिथेट. नाउ व्हाट इज ट्रांसफर्ड एपिथेट? जब द एडजेक्टिव यूज्ड विद द नाउन, जब पोएम में कोई एडजेक्टिव किसी नाउन के साथ यूज किया जाए और वो रेफर करता हो एक नाउन को अदर देन द वन विद विच इज यूज. जिस नाउन के साथ वो एडजेक्टिव यूज किया जाए उसको रेफर ना करके वो किसी और चीज़ को रेफर कराओ, दैट इज कॉल्ड ट्रांसफर्ड एपिथेट. एग्जाम्पल देखो आप. परसुइंग स्टिक, स्टिक हमारा नाउन है एंड परसुइंग इज एडजेक्टिव. लेकिन यहाँ पे परसुइंग स्टिक, परसुइंग वर्ड जो है स्टिक के लिए यूज नहीं किया गया. इट रेफर्स टू द पर्सन हु इज होल्डिंग द स्टिक, जिसने वो छड़ी को पकड़ा. हम ये परसुइंग उस व्यक्ति के लिए वर्ड यूज किया गया, एडजेक्टिव एंड नॉट द स्टिक. ओके. तो ट्रांसफर्ड एपिथेट हो गए हमारे लिटरेरी डिवाइसेस के अंदर. नेक्स्ट लिटरेरी डिवाइस हमारी एलिट्रेशन. Now, what is alliteration? The repetition of a consonant sound in two or more consecutive words. This is called alliteration. Okay. For example, he is harmless. इसमें क्या रिपीट हो रहा है हमारा? H, H रिपीट हो रहा है and H is a consonant.
So these were the literary devices and the rhyme scheme of the poem. So this was all from me for this very video. I will be back again soon with my next video related to the same very poem titled The Snake Rhyme. So till then, keep watching and keep learning. Goodbye everyone.